ईद मुबारक मेरे बेटे। आपको भी ईद मुबारक हो बाबा। ईद मुबारक अहमद चाचा। तुम्हें भी बहुत मुबारक हो मेरे बेटे। ईद मुबारक कदर अम्मी। तुम्हें भी ईद मुबारक हो बेटा। शुक्रिया। ईद मुबारक बाबा। ईद मुबारक हो आपको बाबा। ईद मुबारक मेरी प्यारी बेटी। बाबा ईद मुबारक। मेरा शेर बेटा। ईद मुबारक हो बाबा। बारान बेटे तुम्हें ईद बहुत मुबारक हो। शुक्रिया कदर बाबा, आपको भी।